फ्रेंड्स आइए टर्मरिक लाटे यानी गोल्डन मिल्क या टर्मरिक मिल्क बनाते हैं। इसके लिए हम दूध लेंगे हाफ केजी और दूध को अच्छे से बॉईल करेंगे। कच्ची हल्दी, अगर कच्ची हल्दी ना हो तो आप टर्मरिक पाउडर भी डाल सकते हैं। कच्ची हल्दी की गांठों को छीलकर क्रश कर लेंगे और करकुमिन को एब्जॉर्ब करने के लिए जो इंग्रेडिएंट है हम उसे डालेंगे वो है काली मिर्च और मिश्री को कूटकर इसमें डाल देंगे और जो इमाम दस्ते में लगा हुआ है उसमें थोड़ा सा दूध डालकर फिर हम उसमें जो बचे हुए इंग्रेडिएंट्स हैं उसे भी डाल देंगे और दूध को अच्छी तरह से खौला लेंगे। खौलाते समय चम्मच या किसी भी चीज़ को रख दीजिए ताकि दूध में उफान ना आए और दूध नीचे ना गिरे। इस टिप को फॉलो कीजिए। उसके बाद फटाफट इस दूध को छान लीजिए। आप अपने बच्चों को देंगे, सर्दी जुकाम खांसी में बहुत लाभदायक होगा।